बर्थडेज भी, और यहाँ हम लोग बर्थडेज भी मना सकते हैं सेलिब्रेट करने के लिए। और हम लोग बाद में राइड्स भी लेंगे। इसके साथ साथ लोग अलहमदिल्ला मैं भी ठीक हूँ। आज हम लोग गए हुए हैं लकी वन मॉल में, जहाँ सारी राइड और यहाँ भी सारी राइड है और बहुत मज़ा आ रहा है अंदर की।